नमस्कार। जो अब बारिश के सीज़न में माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के लिए आ रहे हैं, वो एक अच्छे जो मौसम का आनंद भी उठा रहे हैं। साथ साथ जैसे मेरे पीछे आप देख रहे होंगे, पूरे बादलों से ये सांझी छत घिरी हुई है और जो बाबा भैरव हैं वहाँ भी बादल पूरे घेरे हुए हैं। एक पूरा कभी कभी बरस रहे हैं, कभी ठीक हो रहे हैं, इस तरह का माहौल चल रहा है। बरसाती सीज़न में खासकर जो माताएं बहनें हैं वे सैंडल ना पहन के आए, क्योंकि रास्ते में कई माताएं बहनें ऐसी मिली हैं सैंडल टूट गए हैं उनके, वो हाथ में लेके चल रहे हैं, क्योंकि पानी में भीगने के बाद सैंडल थोड़े चलते नहीं हैं। तो अपने जूते पहन के आए ताकि कंफर्टेबल फील कर सकें और अपनी यात्रा अच्छे से कर सकें।